नमस्कार, लिपि किचन में आपका स्वागत है। प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को एंड बेल आइकन को दबाइए ताकि मैं जब भी ऑनलाइन आऊँ आपको पता चले और आप मेरे न्यू अपलोडेड वीडियो आसानी से देख सकें। इफ़ यू लाइक दिस वीडियो प्लीज़ लाइक एंड शेयर दिस वीडियो विथ योर फैमिली एंड फ्रेंड्स एंड इन योर सोशल मीडिया ग्रुप्स। तो चलिए शुरू करते हैं। आगे अभी सर्दी आने वाली है। सर्दी की वजह बच्चों की तबीयत ज़्यादातर ख़राब रहती है, तो इसीलिए मैं आज काढ़ा बनाने जा रही हूँ। सारे इंग्रेडिएंट्स की लिस्ट मैंने यहाँ पे दे दिए हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिए हैं, आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हो। अभी ये सारी इंग्रेडिएंट्स हमें चाहिए। यहाँ पे मैंने तुलसी के पत्ते लिए हैं, 7 से 8 तुलसी के पत्ते हमें लगेंगे इसमें से, और मैंने इसको अच्छे से धो लिया है। यहाँ पे मैंने तेज पत्ता लिया है, एक तेज पत्ता हमें चाहिए, और 1 टेबलस्पून ग्रेटेड जिंजर लिया है। चाहे तो इसको कूट के भी ले सकते हो, मैंने यहाँ पे ग्रेट करके लिया है। और यहाँ पे 4 से 5 लवंग चाहिए, हमें क्लोव्स चाहिए, और यहाँ पे 2 से 3 सिनेमन स्टिक्स चाहिए, ये दालचीनी के स्टिक्स है। यहाँ पे 5 और 6 काली मिर्च चाहिए। एक्चुअली इसमें 7 से 8 डाला जाता है, लेकिन मैंने अपने बेबी के लिए बना रही हूँ तो इसीलिए कम बनाना है। यहाँ पे 1 टीस्पून अजवाइन लिया है मैंने, और यहाँ पे 1 टीस्पून फेनल सीड लिया है मैंने, सौंफ लिया है। और ये सारे इंग्रेडिएंट्स हमें चाहिए। अभी एक मोटर में हम फेनल सीड, सिनेमन स्टिक्स और पेपरकॉर्न और लौंग को डाल के अच्छे से कूट लेंगे, एकदम पाउडर बना लेंगे उसका, और उसको कलेक्ट करके एक बाउल में अलग से रख लेंगे हम, ये देखिए। और उसको ग्राइंड करना बहुत ज़रूरी है। अभी एक सॉसपैन में 1.5 कप पानी लेंगे, उसको गर्म करेंगे। जब ये बॉईल होने के लिए आ जाए, मैंने इसी कप के मेजरमेंट से 1.5 कप लिया है पानी। फिर उसमें से हमने जो पहले से जो पाउडर बना के रखा था उसको डालेंगे, तेज पत्ता डालेंगे और मीडियम फ्लेम में उसको पकाएंगे। ग्रेटेड जिंजर डालेंगे हम, और फिर 1 टीस्पून अजवाइन डालेंगे और तुलसी का पत्ता डालेंगे, और उसको हम मीडियम फ्लेम में अभी 5 से 7 मिनट तक पकाएंगे, या फिर जो हमने 1.5 कप पानी लिया थे उसको आधा होने तक हमें इसको पकाना है। ये देखिए वाटर का क्वांटिटी आधा हो गया है। अभी मैं फ्लेम स्विच ऑफ कर लूँगी और इसको एक कप में डाल के अलग रख लूँगी 3 से 4 मिनट तक। फिर उसके बाद ही हम इसमें हनी डालेंगे। याद रखिए गर्मा गर्म हमें हनी नहीं डालना है, 3 से 4 मिनट रेस्ट करने के बाद ही डालना है हनी। और इसको मिक्स करके हम अपने बच्चे को देंगे और ख़ुद भी पी सकते हैं इसको। इसको हम किसी भी एज के बच्चे को आप दे सकते हो, या बड़े भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा होम रेमेडी होता है कफ और कोल्ड के लिए। 1 साल के ऊपर किसी भी बच्चे को आप दे सकते हो, और कोई भी एज ग्रुप तक आप इसको दे सकते हो। ये बहुत ही अच्छा होम रेमेडी है। थैंक यू फॉर वॉचिंग। हैप्पी कुकिंग।